हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं आपको ठाकुर जी की 3 नंबर मंकी कैप बनाना सिखाऊंगी। ये देखिए, मैंने वाइट वूल ली है। अब मैं इसमें नोट लगाऊंगी। अब 3 चेन्स लूँगी। नोट लगा दिया मैंने, 1 2 और ये 3 चेन। अब जो फर्स्ट वाली चेन है उसमें हम 12 बार डबल क्रोशिया निकालेंगे। ये देखिए, 1, ये 2, ये 3, 4, 5, ये 6, ये 7। उसी होल में हमने ये डालना है, एक ही होल में। 8, 9, 10, 11 और ये 12। और अब हम इसको हाफ स्टिच साथ बंद करेंगे, हाफ क्रोशिया साथ। ये देखिए, ये बंद कर दिया। अब हम इसमें हर चेन में से हाफ डबल क्रोशिया लेंगे। ये देखिए, 1 2 3 4 5 और ये 6। हमारे ये 12 डबल क्रोशिया थे, तो हमने अब हाफ डबल क्रोशिया लिए 6 और हम 6 चेनें लेंगे। अब 1 2 3 4 5 और ये 6। ये देखिए, 1 2 3 4 5 6। और जो हमारी जो लास्ट फर्स्ट वाली है उसमें से हम हाफ क्रोशिया लेके बंद करेंगे इसको। ये देखिए ऐसे। ये देखिए, अब हम फिर से हाफ डबल क्रोशिया। ये देखिए, अब हम सिंगल क्रोशिया लेंगे। ये देखिए, हर चेन में से हमने सिंगल क्रोशिया लेना है कैप की शेप देने के लिए। ये देखिए, हर चेन में से हमने सिंगल क्रोशिया। और जो हमने ये चेन छोड़ी है, अब हम इसका डबल क्रोशिया करेंगे, डबल हाफ क्रोशिया। ये देखिए, 1, हर चेन में से हाफ डबल क्रोशिया, 2, ये 3, ये नेक्स्ट वाली में 4, 5 और ये हमारी लास्ट 6। ये देखिए, ऐसे हमारी कैप बनेगी। अब हम हर चेन में से हाफ क्रोशिया लेंगे। ये देखिए, ये हमारी 3 नंबर ठाकुर जी की मंकी कैप है। ये देखिए, हर चेन में से हमने हाफ क्रोशिया लिया। ये देखिए, हर चेन में से हमने हाफ क्रोशिया लेना है। ये देखिए, अब हम लास्ट तक आ गए। अब इसको हम, ये हमारी मंकी कैप बनकर तैयार हो गई। ये देखिए, अब इसको हम तोड़ लेंगे।
इधर हम बंद कर देंगे और ये जो धागा हमारा जो हम इसको अंदर की तरफ ले लेंगे। ऐसे ये देखिए हमारी 3 नंबर ठाकुर जी की मंकी कैप। देखिए फ्रेंड्स, देखिए